एक दुआ है जिसके पढ़ लेने के बाद ज़मीन और आसमान में कोई चीज़ आपको तकलीफ़ नहीं दे सकती। एक सहाबी ने यह दुआ पढ़ी, फिर उन्हें इन्फॉर्म किया गया कि आपके मकान पर आग लगी। कहने लगे नहीं लग सकती। आकर देखा तो पता चला कि उनके घर के कुछ फासले पर आग लगी हुई थी। हदीस के मुताबिक सुबह और शाम 3-3 मरतबा यह दुआ पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। अल्लाह के नाम के साथ ज़मीन और आसमान में कोई चीज़ तकलीफ़ नहीं दे सकती।